सो गाइस, जैसा कि अभी आप सबको पता है कि फेस्टिवल सीज़न चल रहा है और पटाखों की जो आवाज़ें आती है उसकी वजह से सभी कैट्स, चाहे वो स्ट्रीट कैट्स हो, इंडोर कैट्स हो और डॉग्स भी हो इवन, वो बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। और मेरी दोनों कैट्स अभी जो आवाज़ें आ रही है उसकी वजह से काफ़ी डरी हुई हैं। हमेशा ये जब जैसे ही पटाखों की आवाज़ें आया करती है वो लोग सोफ़े के नीचे या फिर जहाँ भी इन्हें छुपने की जगह मिलती है वहाँ पर घंटों तक बैठे रहते हैं, या ना खाना खाते हैं ना पानी पीते हैं और बहुत ज़्यादा डरते हैं।